यहाँ पर गेस्ट अगर कुछ भी धीरे से बात करेंगे या कुछ प्लान डालेंगे, ये आवाज दीवारों पर सुनाई देती है। बड़े लोग बोलते हैं ना, आहिस्ते बोलो दीवारों के भी कान होते हैं। अब यहाँ पर ठहरना ऐसे, अच्छा, मैं वो कॉर्नर से बात करूंगा तो आपको सुनाई देगी, आप बोलेंगे तो मेरे को सुनाई देगा। एक मिनट, यहाँ से आएगी आवाज तो आपका माइक ले लेता हूँ, फिर पता लगेगा कि आ रही है नहीं आ रही। ओके। अब देखते हैं, मैंने माइक ले लिया उनका, आवाज आती है नहीं आती है, ट्राई करेंगे। थोड़ा तेज बोलिए। हेलो, आपको आ रही है आवाज? हाँ, आपकी आवाज मुझे तो आ रही है, आप थोड़ा सा तेज बोलोगे तो मुझे शायद और आवाज आए। ठीक, ठीक है, डन, ओके, आवाज आ रही है।